बहुत ज़्यादा जिहड़ा कि लोगों का नुकसान, क्योंकि मैं भी एक पिंड तो बिलोंग करदा। साडे को ये की हुंदा, साडे डंगर, साडी फसल, साडियां तूड़ी, ये साडे 6 महीनों का असी जिंद जान ला के सांभिया हुंदा चीज़ां, ते जद साडियां वो ही रुड़ गईयां ते इन्हां विचारियां दे पल्ले कख नहीं रह गया। अज कोई बुड़ नहीं डिया ते आ वेखो उल्टा रंग होण डिया, क्योंकि शतौज वाले महाराज ने आउणा ते उन्हां नूं विखाया जावे कि वेखो जी किड्डा वधिया डैम दी हाल तुसीं वेख लो, बहुत वधिया। ये यार ये की गल्लां ने यार, तुसीं जिथे लोग रुड़न डए आ कम से कम उन्हां दी सार लओ।